नमस्कार दोस्तों, मैं अविनाश चंद्रा आप लोगों को चंद्रा स्टोर की तरफ से एक नया डिवाइस लेके आया हूँ आप लोगों के सामने, जो ऑडियो मैसेज टाइमर है। मतलब ये आप देख सकते हैं, ये चंद्रा स्टोर का एक नया डिवाइस है। और ये डिवाइस पाने के लिए आप हमारे नंबर 9711828730 या 8789043637 इस नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। या फिर आपको BenQ का कोई प्रोजेक्टर चाहिए होगा, एप्सन का कोई प्रोजेक्टर चाहिए होगा, BenQ में अदर LED इंटरेक्टिव पैनल चाहिए होगा, या स्मार्ट क्लासरूम चाहिए होगा, स्मार्ट क्लासरूम वो सब कर सकते हैं। प्रोजेक्टर हम लोग देते हैं, प्रिंटर रिपेयर होता है, लैपटॉप रिपेयर होता है, कंप्यूटर प्रोजेक्टर ये सारे रिपेयर होता है। बहरहाल हम लोग आते हैं, हमारे एक नए जो डिवाइस लॉन्च हुए हैं ऑडियो मैसेज टाइमर। इसमें आप देख सकते हैं जैसे कि हमें स्कूल सब में पहले जो नॉर्मल बेल होता था, अब उस बेल के जगह पे हम लोगों के पास आ गया। जैसे पीरियड नंबर 1 होता है तो 1 घंटी बजता था, अब देखिए ये स्पीकर के थ्रू कनेक्ट होके कैसे काम कर रहा है। This is period number 1. जैसे पीरियड नंबर 2 चलाना है तो इसमें ऑलरेडी पहले से हम लोग टाइम फिक्स करके रख देंगे। जैसे 11 बजे हमें पीरियड नंबर 2 करना है तो पहले से हम लोग इसके सेटिंग में जा करके कर सकते हैं। पीरियड नंबर 2 चलाते हैं अब। This is period number 2. और जैसे कि हम लोगों को जैसे डायरी चेक करने के लिए होता है, पीरियड नंबर 2 हो गया, उसके बाद फिर डायरी चेक करने के लिए होता है, तो हम लोग पहले से ही फिल करके रख देते हैं। हर पीरियड में डायरी चेक करना होता है, तो जैसे पीरियड के 5 मिनट बाद ये टाइम हम लोग सेट कर देंगे। ये Good afternoon. This is the time for diary check. Students are instructed to ready with your diary. Thank you. और देखिए जैसे कि लंच टाइम का ये करना है, तो लंच टाइम के लिए भी हमारे पास है। जैसे Good morning, everybody. This is time for lunch. Students are instructed to stay in their own class and complete their lunch. I wish you healthy body and healthy mind. Thanks. इसी टाइप से लंच ओवर का भी है। एग्जामिनेशन हॉल में जब जाते हैं उस समय का भी है। एग्जामिनेशन सेकेंड आवर जब होता है तो उसका भी है। जैसे एक नंबर है, एग्जामिनेशन का सेकेंड आवर। Dear students, the second segment of examination time is over now. ट्रांसपोर्टर को मतलब जैसे बस वाले को अनाउंस करना है तो वो बार बार हम लोग को फोन कर मतलब स्कूल वाले को फोन करना पड़ता है, या टाइम हो जाता है तो बताना पड़ता है कि आप लोग गाड़ी लेके आइए। तो ये भी अनाउंसमेंट इसमें फिट कर सकते हैं ताकि बस वाले वहां से सुन ले और खुद ब खुद आ जाए। School time is about to over. This announcement message is dedicated to the school transport vehicles. They should get ready to passage the students. Thank you. इसी टाइप से जब असेंबली होगा तो असेंबली के लिए भी बहुत सारा है हमारे पास। जैसे कि इतनी शक्ति है हमारे पास, पूरा का पूरा एक लिस्ट दिया गया है, 1 से लेकर के 32 तक है हमारे पास लिस्ट में। आप जिसको भी करना चाहेंगे तो वो नंबर आपको डालना पड़ेगा। पीरियड नंबर 1 के लिए 1 करना पड़ेगा। वो सेटिंग हम लोग आ करके कर देंगे या बता देंगे कि कैसे होता है। और जैसे प्रेयर में आप देख सकते हैं, सारे जहाँ से अच्छा ये है, और इतनी शक्ति हमें देना दाता, हर देश में तू, हर वेश में तू, सुबह सवेरा लेकर तेरा नाम प्रभु। इस टाइप से काफ़ी सारे चीज़ हमारे पास 32 टाइप के दिए गए हैं। और
आप इस डिवाइस को लेने के लिए हमारे नंबर 9711828730 पे कांटेक्ट कर सकते हैं, या फिर 8789043637 इस पे कांटेक्ट कर लीजिए। बाकी सेटिंग सब जो होगा उस तो जब आप डिवाइस लेंगे, हम लोग से परचेज करेंगे, तो हम लोग सेटिंग सब चीज़ बता देंगे। 1 ईयर ऑन साइट वारंटी, 1 ईयर की वारंटी है इस पे, हम लोग इसके वारंटी कवर करेंगे। ये डिवाइस के साथ आप ये एम्पलीफायर लगाए, ये स्पीकर लगाए, ये कोई ज़रूरी नहीं है। आपके पास, अगर आपके पास पहले से एम्पलीफायर है तो आपके उसी एम्पलीफायर में हम लोग ये डिवाइस कनेक्ट करा देंगे। और स्पीकर जो है आपका है, या तो फिर हमारे से एम्पलीफायर और स्पीकर लेना चाहते हैं तो हम लोग वो भी दे सकते हैं। तो और इसी टाइप के इंटरेस्टिंग सब जो भी डिवाइस है वो सब के लिए आप हम लोग से रेगुलर टच में रहिए। तो अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही है। धन्यवाद।